जो मेरे पास है वो तुम्हारे पास नहीं है। समझ रहे हो? ओह रियली? शायद तुम्हें पता नहीं कि जो तुम्हारे पास है वो आजकल दुकानों में बिकता है। अच्छा। और वो भी बैटरी ऑपरेटेड और गारंटी के साथ। चड्ढा समझाओ इसे, समझाओ। ऐसे खिलौने बाजार में बहुत बिकते हैं। क्या बात कर रहे रे बाबा? मगर इसे खेलने के लिए जो जिगर चाहिए ना, वो दुनिया के किसी बाजार में नहीं बिकता। मर्द उसे लेकर पैदा होता है